क्या तुमने कभी सोचा है कि हमें उबासी क्यों आती है? और भाई मुझे तो आती ही रहती है। किसी को उबासी करते हुए देख लो तब आ जाती है, किसी को नहीं देखो भाई तब भी आ ही जाती है। तो ऐसा होता क्यों है? तो देखो, फॉर एग्जाम्पल तुम कुछ काम कर रहे हो या फिर कुछ भारी चीज को उठा रहे हो, पैदल चल रहे हो या फिर कुछ भी काम कर रहे हो, उस टाइम हमारा शरीर थक जाता है, लेकिन हम लोग सो के आराम करके अपने शरीर को रेस्ट दे सकते हैं। लेकिन दिमाग के साथ ऐसा नहीं होता, ये दिन के 24 घंटे काम करता रहता है। यहाँ तक कि जब हम सोए रहते हैं उस टाइम भी काम करता है। तो जब हमारा दिमाग इतना काम कर ही रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई गर्म तो होगा ही। और इसी गर्म दिमाग को ठंडा करने के लिए हमें उबासी आती है। जब हम उबासी लेते हैं तो उस टाइम हम ठंडी हवा को अंदर ले लेते हैं, जिससे दिमाग तक जाने वाला खून थोड़ा ठंडा हो जाता है और गर्म हवा को बाहर निकाल देते हैं। क्या ये वीडियो देखते देखते तुमको भी उबासी आई है ना?